अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ अल्लाह के फजल और करम से आप खैरियत से होंगे। व्यूवर्स, आज की वीडियो में हम वर्क स्टेशन टेबल डिसअसेंबल करेंगे। तो आपको बताते हैं कि इसको डिसअसेंबल कैसे करते हैं। सबसे पहले जो इसके जो ये शीशे हैं, तो इसको यानी कि सेपरेटर जो डिवाइड किया हुआ है इसने वर्क स्टेशन को, इसको रिमूव करते हैं। यहाँ ये स्क्रू ड्राइवर लगे हुए हैं, ठीक है। इसको यहाँ से लूज़ करेंगे। 3 लगे हुए हैं इसको, ठीक है, एक दीवार के साथ, बाकी 2 टेबल के साथ। तो इसको यहाँ से रिमूव करना है। दूसरा जो इसका जोड़ है, वो जो दोनों टेबल को आपस में इसने इधर से कनेक्ट किया हुआ है, ठीक है। इसके ये 2 स्क्रू लगे हुए हैं, तो इसको भी उतारेंगे तो ये आपस में इनका जो जोड़ है वो खुल जाएगा। तो उसके बाद जो है यहाँ पे ये नीचे जो है इसको जो टेबल की लकड़ी है, ये स्क्रू लगा हुआ है यानी कि इसके साथ वो फिक्स हुई है, इसको रिमूव करना है। तो उसके बाद ये डिसअसेंबल हो जाएगा। बाकी डिटेल मैं आपको वीडियो में बताता हूँ।